हेलो नमस्कार दोस्तों, हमारे यूट्यूब चैनल इंडिया एग्जाम में एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है। तो दोस्तों आज है 12 फरवरी और 12 फरवरी को जितने भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम के क्वेश्चन बनेंगे वो आज हम सॉल्व कराएंगे। और साथ ही साथ दोस्तों अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को जरूर प्रेस करें। और दोस्तों हमेशा की तरह लास्ट में एक क्वेश्चन आपसे पूछा जाएगा जिसका आंसर आपको नीचे कमेंट बॉक्स में देना है। और हमेशा की तरह दोस्तों मैं आज ही बोलूंगा कि एनर्जेटिक होकर पढ़िए, एकदम ध्यान से पढ़िए, मजे लेके पढ़िए, आराम से पढ़िए। चलते हमारे पहले क्वेश्चन पे। तो दोस्तों चलते हैं हमारे पहले क्वेश्चन पे। आज का हमारा पहला क्वेश्चन है कि हाल ही में भारत के किस शहर को यूनेस्को द्वारा विश्व धरोहर शहर का सर्टिफिकेट दिया गया है। जी हाँ दोस्तों, भारत के किस शहर को यूनेस्को द्वारा धरोहर शहर का सर्टिफिकेट दिया गया है। तो दोस्तों बताइए इसका आंसर क्या होगा। इसका आंसर होगा जयपुर। जी हाँ दोस्तों, राजस्थान की राजधानी जयपुर को यूनेस्को द्वारा विश्व धरोहर सर्टिफिकेट दिया गया है। दोस्तों यूनेस्को द्वारा पिंक सिटी के नाम से प्रसिद्ध जयपुर को वर्ल्ड हेरिटेज सिटी यानी कि विश्व धरोहर शहर का सर्टिफिकेट दिया गया है। दोस्तों साथ ही क्वेश्चन बता दें कि जयपुर शहर की स्थापना साल 1727 में राजा जयसिंह ने की थी। दोस्तों बता दें कि यह शहर अपनी स्थापना कला के कारण पर्यटकों में आकर्षित केंद्र है। यहाँ की संस्कृति वस्त्र सज्जा तथा लोकगीत लोगों को लुभाते रहे हैं। दोस्तों अब यहाँ पर नाम आया जयपुर, तो सबसे पहले आप जान सकते हैं कि राजस्थान की राजधानी है जयपुर। जी हाँ, राजस्थान की राजधानी है जयपुर और वहाँ के राजस्थान के प्रेजेंट प्राइम मिनिस्टर हैं अशोक गहलोत। जी हाँ, अशोक गहलोत। और प्रेजेंट गवर्नर है कलराज मिश्र। दोस्तों यहाँ पे एक और नाम आया है यूनेस्को। तो यूनेस्को का फुल फॉर्म क्या होता है? यूनाइटेड नेशंस एजुकेशनल साइंटिफिक एंड कल्चरल ऑर्गेनाइजेशन। जी हाँ दोस्तों, यूनेस्को का फुल फॉर्म होता है यूनाइटेड नेशंस एजुकेशन साइंटिफिक एंड कल्चर ऑर्गेनाइजेशन। दोस्तों वीडियो को न लंबा करते हुए चलिए हमारे चलते अगले क्वेश्चन पे। हमारा अगला क्वेश्चन है कि हाल ही में राम मंदिर ट्रस्ट का अध्यक्ष किसे बनाया गया है। दोस्तों हमारा अगला क्वेश्चन है कि हाल ही में राम मंदिर ट्रस्ट का अध्यक्ष किसे बनाया गया है। तो दोस्तों के पराशर। जी हाँ दोस्तों, के पराशर को राम मंदिर ट्रस्ट का अध्यक्ष बनाया गया। और दोस्तों हाल ही में क्या क्वेश्चन आया था आपको पता होगा कि राम स्थल जन्मभूमि का नाम बदल के क्या रखा गया। तो राम स्थल जन्मभूमि तीर्थ स्थल रखा गया। जी हाँ दोस्तों सारे क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, एनर्जेटिक होकर पढ़िए, एकदम आराम से पढ़िए, मजा आएगा। दोस्तों चलिए चलते हैं हमारे अगले क्वेश्चन पे। दोस्तों हमारा अगला क्वेश्चन है कि हाल ही में किस तेज गेंदबाज फर्स्ट क्लास में डेब्यू पर पहले ओवर में हैट्रिक लेने वाले इतिहास में पहले क्रिकेटर बन गए हैं। जी हाँ दोस्तों क्वेश्चन को आराम से प्यार से पढ़िए। देखिए दोस्तों लिखा है क्वेश्चन किस तेज गेंदबाज फर्स्ट क्लास में डेब्यू पर पहले ओवर में हैट्रिक लेने वाले इतिहास में पहले क्रिकेटर बन गए हैं। जी हाँ दोस्तों, इसका आंसर होगा डी रवि कुमार। जी हाँ दोस्तों, रवि कुमार ने गेंदबाज हैं जो कि एक फर्स्ट क्लास में डेब्यू पर पहले ओवर में हैट्रिक लेने वाले इतिहास में पहले क्रिकेटर बन गए हैं। दोस्तों बता दें कि रवि यादव ने उत्तर प्रदेश के आर्यन जुयल, अंकित राजपूत और समीर रिजवी के विकेट लेकर यह उपलब्धि हासिल की है। दोस्तों बता दें कि रवि ने पारी में 16-5, 6-5 के गेंदबाजी आंकड़े दर्ज किए हैं। दोस्तों साथ ही एक क्वेश्चन बता दें कि भारत में दो गेंदबाज, जी हाँ दोस्तों, दो गेंदबाज जवागल श्रीनाथ जो कि कर्नाटक के रहने वाले और जोगदर राव ने भी ऐसा हैट्रिक लिया है, लेकिन उन्होंने पहले ओवर में ही हैट्रिक नहीं लिया है, जो कि रवि यादव ने इस बार कमाल कर दिया। जी हाँ दोस्तों ये हैं रवि यादव और इन्होंने ही पहले ओवर में एक हैट्रिक ले लिया दोस्तों, यानी कि 3 विकेट ले लिया है पहले ही ओवर में लगातार। दोस्तों चलते हैं हमारे अगले क्वेश्चन पे। हमारा अगला क्वेश्चन है कि हाल ही में किस स्थान पर देश का नया बंदरगाह बनाने को मंजूरी हाल ही में किस स्थान पर देश का नया बंदरगाह बनाने की मंजूरी दे दी गई है। इसका आंसर होगा जैसलमेर जो कि राजस्थान में है। जी हाँ दोस्तों मजे लेके पढ़ो यार, एकदम मजा लेके पढ़ो, ऐसा पढ़ो कि मजा आए, आराम से पढ़ो, मस्ती से पढ़ो, टेंशन नहीं, जरूरत नहीं है, मजे से पढ़ो। जी हाँ दोस्तों, क्वेश्चन है कि हाल ही में किस स्थान पर देश का नया बंदरगाह बनाने की मंजूरी दे दी गई है। तो दोस्तों क्वेश्चन होगा जैसलमेर जो कि राजस्थान में है। दोस्तों बता दें कि यह बंदरगाह बड़े से बड़े जहाज को रखने में सहायक होगा। दोस्तों बता दें कि इस परियोजना पर लगभग 5,544 करोड़ रुपए की लागत लगाई जाएगी। जी हाँ दोस्तों, 5,544 करोड़ रुपए। इस बंदरगाह का नाम क्या होगा? तो इस बंदरगाह का नाम वधावन होगा। जी हाँ दोस्तों, वधावन बंदरगाह। दोस्तों साथ ही बता दें कि वधावन बंदरगाह के विकास के बाद भारत दुनिया के टॉप 10 कंटेनर बंदरगाह वाले देशों में शामिल हो जाएगा। अब दोस्तों ध्यान से देखिए, यहाँ पे नाम आया राजस्थान। तो राजस्थान की राजधानी जयपुर और वहाँ के प्रेजेंट सीएम कौन है? अशोक गहलोत। और वहाँ के प्रेजेंट गवर्नर है कलराज मिश्र। जी हाँ दोस्तों, चलिए चलते हैं हमारे अगले क्वेश्चन पे। दोस्तों एक क्वेश्चन में बहुत सारे क्वेश्चन बन सकते हैं, लेकिन हमको सिर्फ महत्वपूर्ण क्वेश्चन ही याद रखने हैं। चलिए चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन है कि हाल ही में किस देश में 80 ट्रिलियन घनफुट प्राकृतिक गैस का विशाल भंडार मिला? जी हाँ दोस्तों, क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है।
किस देश में 80 ट्रिलियन घनफुट प्राकृतिक गैस का विशाल भंडार पाया गया है? जी हाँ दोस्तों, तो दोस्तों देश है यूएई। जी हाँ दोस्तों, यूएई में 80 ट्रिलियन घनफुट प्राकृतिक गैस का विशाल भंडार पाया गया है। तो कहाँ पाया गया? यूएई में। यानी यूएई क्या है? यानी कि संयुक्त अरब अमीरात। जी हाँ दोस्तों, संयुक्त अरब अमीरात में आबू धाबी और दुबई के साथ लगने वाली सीमा के पास 80 ट्रिलियन घनफुट प्राकृतिक गैस के विशाल भंडार का पता चला है। बताओ दोस्तों कि इस गैस की वजह से ये देश आत्मनिर्भर हो सकता है और 50 सालों तक लगभग इस गैस की वजह से कार्य कर सकता है। दोस्तों बता दें कि यह गैस क्षेत्र 5000 वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है। जी हाँ दोस्तों, 5000 वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है। दोस्तों बता दें कि संयुक्त अरब अमीरात में प्राकृतिक गैस की यह सबसे बड़ी खोज है दोस्तों। तो दोस्तों अब नाम आया संयुक्त अरब अमीरात। तो संयुक्त अरब अमीरात की कैपिटल क्या हो जाएगी? तो हो जाएगी आबू धाबी। जी हाँ दोस्तों, आबू धाबी। और संयुक्त अरब अमीरात के प्रेसिडेंट कौन है? तो खलीफा बिन जायद। जी हाँ दोस्तों, खलीफा बिन जायद। और संयुक्त अरब अमीरात की करेंसी क्या है? तो करेंसी है दिनार। जी हाँ दोस्तों, दिनार। और वहाँ की ऑफिशियल लैंग्वेज है अरबिक। जी हाँ दोस्तों, वहाँ अरबिक भाषा बोली जाती है। चलते हैं हमारे अगले क्वेश्चन पे। दोस्तों हमारा अगला महत्वपूर्ण क्वेश्चन है कि हाल ही में भारत के एक्सिस बैंक ने किस देश के लिए 35.8 मिलियन डॉलर की क्रेडिट जारी की है? जी हाँ दोस्तों, भारत के एक्सिस बैंक ने किस देश के लिए 35.8 मिलियन डॉलर की क्रेडिट जारी की है? तो दोस्तों इस क्वेश्चन का आंसर होगा सूरीनाम। जी हाँ दोस्तों, सूरीनाम के लिए एक्सिस बैंक ने 35.8 मिलियन डॉलर की क्रेडिट जारी की है। दोस्तों इसे लाइन ऑफ क्रेडिट के नाम से भी जानते हैं। दोस्तों बता दें कि यह लाइन ऑफ क्रेडिट सूरीनाम के ग्रामीण विद्युतीकरण हेतु जारी की गई है। अब दोस्तों नाम है एक्सिस बैंक। तो एक्सिस बैंक की स्थापना कब हुई थी? तो 1981 में की गई थी। इस बैंक का मुख्यालय कहाँ पे है? तो मुंबई में है। चलते हैं अगले क्वेश्चन पे कि हाल ही में किस अभिनेत्री को पद्मश्री पुरस्कार के लिए चयनित किया गया है? जी हाँ दोस्तों, नाम है, क्वेश्चन है कि किस अभिनेत्री को पद्मश्री पुरस्कार के लिए चयनित किया गया है? तो दोस्तों आंसर होगा क्या होगा? आप सभी जानते हैं, कंगना रानौत। जी हाँ दोस्तों, कंगना रानौत को पद्मश्री पुरस्कार के लिए चयनित किया गया है। दोस्तों बता दें कि प्रत्येक साल गणतंत्र दिवस के मौके पर पद्मश्री पुरस्कार के लिए घोषणा की जाती है। और दोस्तों इस बार कंगना रानौत के साथ साथ फिल्मकार करण जौहर और फिल्म निर्माता एकता कपूर को कला के क्षेत्र में उल्लेखनीय प्रदर्शन के लिए पद्मश्री पुरस्कार देने के लिए चयनित किया गया। इसके अतिरिक्त गायक अदनान सामी और सुरेश वाडेकर को भी पद्मश्री के लिए चुना गया है। दोस्तों क्वेश्चन सारे के सारे इंपॉर्टेंट है, बहुत ही आपको अच्छे से याद करना है। जी हाँ दोस्तों, अगला क्वेश्चन है कि हाल ही में सरकार की किस एयरलाइंस को बेचे जाने के लिए निविदाएं आमंत्रित की गई है? तो दोस्तों एयर इंडिया को, जी हाँ दोस्तों, एयर इंडिया एयरलाइंस को बेचे जाने के लिए, जी हाँ दोस्तों, सरकार की 100% हिस्सेदारी बेचे जाने के लिए निविदाएं आमंत्रित की गई है। किसको? तो एयर इंडिया को। दोस्तों बता दें कि इसकी घोषणा 7 जनवरी को इस सरकारी विमान कंपनी के निजीकरण से जुड़े प्रस्ताव को मंजूरी दे दी गई। एयर इंडिया पर 80,000 करोड़ रुपए का बकाया है, जिसके चलते इसके निजीकरण का निर्णय लिया गया है। दोस्तों हमारा अगला क्वेश्चन है कि हाल ही में केंद्रीय इस्पात मंत्री ने अपने कर्मचारियों के लिए किस पोर्टल की शुरुआत की है? तो दोस्तों सबसे आसान नाम है सर्विस पोर्टल। जी हाँ दोस्तों, सर्विस पोर्टल। केंद्रीय इस्पात मंत्री ने कर्मचारियों के लिए सर्विस पोर्टल की शुरुआत की है। बताया दोस्तों कि यह स्टील अथॉरिटी ऑफ इंडिया लिमिटेड के कर्मचारियों को परोपकारी गतिविधियों के व्यवस्थित तरीके से बढ़ावा देने और सेवाएं प्रदान करने में मदद करेगा। इस पोर्टल के माध्यम से स्टील अथॉरिटी ऑफ इंडिया लिमिटेड के कर्मचारी शिक्षा, स्वास्थ्य, महिला सशक्तिकरण और पोषण के क्षेत्र में योगदान देंगे। हमारा अगला क्वेश्चन है कि हाल ही में किस देश ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को पहले सागर माथा संवाद फोरम के लिए आमंत्रित किया है? जी हाँ दोस्तों, क्वेश्चन बहुत ही आसान है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को किस देश ने पहले सागर माथा संवाद फोरम के लिए आमंत्रित किया है? तो आंसर है नेपाल ने। जी हाँ दोस्तों, नेपाल ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को पहले सागर माथा संवाद फोरम के लिए आमंत्रित किया है। दोस्तों बता दें कि इस फोरम का आयोजन इस वर्ष अप्रैल में किया जाएगा। नेपाल के विदेश मंत्री ने बताया कि सागर माथा संवाद फोरम में वैश्विक, क्षेत्रीय और राष्ट्रीय महत्व के मुद्दों पर चर्चा की जाएगी। इसका विषय जलवायु परिवर्तन, पर्वत एवं मानवता का भविष्य होगा। दोस्तों बता दें कि इस कार्यक्रम में पाकिस्तान के प्रधानमंत्री इमरान खान समेत 10 देशों के सभी नेताओं को आमंत्रित किया गया है। दुनिया के सबसे ऊंचे पर्वत सागर माथा माउंट एवरेस्ट के नाम पर इस कार्यक्रम का नाम सागर माथा संवाद रखा गया है, जो कि दोस्ती का प्रतीक है। दोस्तों पिछले वीडियो में हमारा आपसे पूछा गया क्वेश्चन था कि हाल ही में भारतीय पैरालंपिक समिति
पीसीआई का अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया है? तो दोस्तों इस क्वेश्चन का आंसर है दीपा मलिक। जी हाँ दोस्तों, कुछ लोगों ने इस क्वेश्चन का आंसर बताया था जो कि बेहतर था। दीपा मलिक है जिन्हें भारतीय पैरालंपिक समिति पीसीआई का अध्यक्ष चुना गया है। दोस्तों ये है दीपा मलिक। दोस्तों दीपा मलिक को बेंगलुरु में हुए भारतीय पैरालंपिक समिति के चयन में अध्यक्ष चुना गया है। दोस्तों बता दें कि इन्हें अर्जुन पुरस्कार और राजीव गांधी खेल रत्न प्रदान किया जा चुका है। दोस्तों हमारा आज का आपसे पूछा गया क्वेश्चन था कि हाल ही में भारत ने किस देश को 30,000 से अधिक मीजल्स और रूबेला वैक्सीन डोज की आपूर्ति की है? जी हाँ दोस्तों, इस क्वेश्चन का आंसर नीचे आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। तो साथ ही आपके कितने क्वेश्चन सही हुए वो भी आपको बताना है। और दोस्तों चैनल को आप सब्सक्राइब और लाइक जरूर करें। दोस्तों बहुत मेहनत करी जा रही है दोस्तों आप सभी के लिए, तो दोस्तों आप भी सपोर्ट कर दें करें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।